अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आमिर भाई के सेटअप पे आया हूँ। उनके पास बहुत ज़्यादा चिप्स निकले हैं, ये आपको आज उनका शो कराते हैं। ये देखें ब्लू रिंग का उनके पास वॉलेट है। वॉलेट रिंग है क्या बच्चे? अच्छा, ये आमिर भाई वॉलेट भी कितने बच्चे हैं आपके पास? इसके 2 ये हैं और 4 और हैं। अच्छा, ये कितनी एज के हैं जी? ये भी सेल्फ होने वाले हैं। अच्छा, ये देखें बहुत खूबसूरत सेटअप है माशाल्लाह। आमिर भाई के पास बहुत हेल्दी बच्चे हैं। प्रिंसेस ऑफ वेल के ये देखें प्रिंसेस ऑफ वेल माशाल्लाह बहुत प्यारा होता है। ये देखें रजीला, ये वाइट रिंग का। दोनों है दोनों।